Hello everyone, welcome to the Connect Shop Infotech. So today we are going to see how to print this pattern in the Python program. This pattern and this type of patterns. Okay. So we need to take one variable. Okay, so first of all we are going to take one variable. Okay, and I am taking one input function because I want to take the data from input, or I want to read the data from the input. So here I am going to write here, enter the row or enter the number. Suppose I am writing here, enter the number, right? So yes, so do the type casting because I am taking as integer. Okay, take the integer number, so that's why I'm doing here type casting now. So we know if you want to print the numbers in looping, okay, so we use the for loop, you know. So for, then you can take the any variable. Okay, for we can take any variable, suppose I in a range. So range is a data type. Okay, so that could print the data in this range, that is start from 0 to the n minus 1. Okay, suppose that means it will print from 0 to, the data is going to be printed from 0 to n minus 1. Okay, yes, so do the indentation symbol properly and then print. Suppose now I am going to print a value of I. So what is going to be print here? 0 to n, right? 0 to n will be printed. So save this program in this proper directory, save as. Okay, pattern, yes, I am saving here. Okay, and now okay, run this code, pattern 1.py. Okay, suppose I am entering 10. So what is going to be print here? 0 to 9. Okay, 0 to 9 print hoga. Okay, that is start from the 0 to n minus 1. So maine apne 5 liya. So kya print hoga? 0 to 4 print hoga, right? So I want to print in a single line. So what function we are going to use, or what we are going to use to print in a single line. Okay, so we can use here the and. Right, and are in double quote or in single quote. Okay, so give one space here. Okay, so now give us some space. Yes, okay. Now, once again, execute and see. Suppose you are reading the 5, so see the values are printed in a single line. Okay, so values are going to be printed in the single line. Right, so अभी मुझे एक सिंगल कैरेक्टर प्रिंट करना है स्टार. ओके, स्टार प्रिंट करना है मुझे एक लाइन में, वन रो. ओके, इन द वन रो आई वांट टू प्रिंट द स्टार. यस, सो हाउ मेनी स्टार्स यू वांट टू प्रिंट? ओके, सो nth नंबर ऑफ विल बी प्रिंटेड. सपोज आई वांट टू प्रिंट हियर. ओके, रन कीजिए प्रोग्राम. सो मुझे स्टार प्रिंट करना है 4 times. सो 4 times स्टार विल बी प्रिंटेड इन अ सिंगल लाइन. सपोज मुझे 5 star प्रिंट करना है सिंगल रो में. ओके, सो 5 star इज प्रिंटेड. ओके, सो नाउ आई वांट टू प्रिंट, मुझे प्रिंट करना है स्टार स्क्वायर पैटर्न में. ओके, आई वांट टू प्रिंट द स्टार इन द स्क्वायर पैटर्न. सो व्हाट नीड टू डू हियर? ओके, सो वी वांट टू प्रिंट हियर व्हाट? n टाइम्स. ओके, सो फॉर दैट पर्पज वी यूज हियर द एस्ट्रिक, n टाइम्स, एस्ट्रिक ऑफ n. Now simple code, it's a very simple code. So ये कैसे print होता है? Suppose n की value अगर आपने 5 ली है keyboard से, then I कैसे work करता है यहाँ पे? I की value कैसी रहेगी? 0 to 1 to 3, n minus 1 रहता है. Okay, n minus 1, that is up to the 4. Okay, 0 to 4 means 5 times. So when, जब I की value 0 रहेगी,
ओके सो देन व्हाट गोइंग टू बी प्रिंट. सो जब आई की वैल्यू 0 होती है, ओके सो रेंज स्टार्ट होता है यहाँ से. तो वी आर गोइंग टू प्रिंट हियर व्हाट एस्ट्रिक. ओके वी आर गोइंग टू प्रिंट हियर द एस्ट्रिक एंड दिस विल बी प्रिंटेड यन टाइम्स. व्हाट इज वैल्यू ऑफ यन हियर? 5. ओके द 5 टाइम्स दिस स्टार विल बी प्रिंटेड. 1 2 3 4 5 राइट. वंस अगेन द दिस आई इज इक्वल टू 0 इज कंप्लीटेड. देन अगेन द वैल्यू ऑफ आई इज गोइंग टू बी इंक्रीमेंट हियर ना. ओके वेन आई इज इक्वल टू 1. ओके अगेन दैट विल प्रिंटेड वॉट? 5 टाइम्स. 1 2 3 4 5. ओके 5 टाइम्स. सो वील गेट दिस आउटपुट. ओके सिंपल वे. सो वील गेट द 5 टाइम्स. सो इन द स्क्वेयर पैटर्न दिस कैरेक्टर विल बी प्रिंटेड. ओके नाउ लेट अस चेक हियर. सो सपोज 5, सी हियर इट इज प्रिंटेड. सो इफ यू वॉन्ट बेटर लुक सो जस्ट गिव हियर वन स्पेस नाउ. ओके सो इफ यू एंटर द 5 सी द पैटर्न इज प्रिंटेड राइट. ओके वंस अगेन यू कैन एग्जीक्यूट दिस इफ यू एंटर हियर द 3. सो 3 टाइम्स 3 रोज आर प्रिंटेड हियर. नाउ आई वॉन्ट टू प्रिंट इट इंस्टेड ऑफ कैरेक्टर आई वॉन्ट टू प्रिंट नंबर. ओके आई वॉन्ट टू प्रिंट हियर द नंबर. सो वॉट वी नीड टू डू हियर? ओके सो दैट इज यन टाइम्स इज ओके नो प्रॉब्लम. सो वी आर गोइंग टू यूज हियर वन फंक्शन दैट इज नोन एज एस टी आर. ओके एस्ट्रिक ऑफ यन दैट इज ओके. सो वी नीड हियर यन टाइम्स. सपोज इफ यू एंटरिंग हियर द 3 आई वॉन्ट आउटपुट 3 टाइम्स रो. ओके आई वॉन्ट सच आउटपुट. मुझे ऐसा आउटपुट मिलना चाहिए. ओके सो वॉट वी नीड टू डू हियर? यस यू कैन हैप्पीली राइट हियर द 3 दैट विल बी प्रिंटेड. लेकिन अगर आपने 10 भी प्रिंट किया तो भी 3 जो है वो 10 टाइम्स प्रिंट होगा. ओके वो प्री डिफाइंड कैरेक्टर हो गया 3. कितना भी आप एंटर करो नंबर ऑफ यन की वैल्यू, जैसे 4 ली 3 ली, तो 4 ली तो 4 टाइम्स 4 रो में आपको 3 प्रिंट करेगा. बट हमको ऐसा नहीं चाहिए, यहाँ पे हमको डायनामिक वैल्यू आनी चाहिए. सो दैट्स वाई वी आर यूजिंग हियर वॉट? एस टी आर फंक्शन. ओके सो आई एम राइटिंग हियर एस टी आर फंक्शन, एस टी आर ऑफ यन. ओके सो द यूज हियर द कॉन्केटिनेशन प्लस साइन दैट इज यूज फॉर द कॉन्केटिनेशन एंड गिव हियर द सम स्पेस राइट. सो नाउ दैट इज विल बी द ओके. सो एस टी आर ऑफ एन मीन्स द वैल्यू यू आर टेकिंग फ्रॉम द कीबोर्ड आर रीडिंग फ्रॉम द कीबोर्ड. तो जो भी है एन की वैल्यू जो आपने एंटर किया वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगे. सो दैट इज यन नंबर ऑफ टाइम. ओके सो जो भी ली रहे हम 5 ली रहे तो 5 5 टाइम्स प्रिंट हो रहा है. ओके सो वी कैन यूज हियर द एस टी आर ऑफ यन फंक्शन. नाउ लेट अस सी हियर. ओके एस टी आर ऑफ यन फंक्शन. ओके एस टी आर ऑफ एस टी आर फंक्शन यन देन प्लस यूज द स्पेस हियर. ओके एंड टेक इन दिस पैरेंथेसिस. नाउ दिस इज ओके फाइन. सो रन दिस प्रोग्राम वंस अगेन एंड नाउ आई वॉन्ट टू प्रिंट हियर द 5 स्क्वेयर इन पैटर्न. सो यस डेफिनेटली द 5 5 टाइम्स रो एज कॉलम आर प्रिंटेड. नाउ वंस अगेन आई वॉन्ट टू प्रिंट हियर द अनादर नंबर. सो 4. ओके सो 4 टाइम्स रोज एंड कॉलम्स आर प्रिंटेड. अगेन आई वॉन्ट टू टेक हियर द 3. सी रोज एंड 3 कॉलम्स आर प्रिंटेड. ओके यस दिस इज अ सिंपल लॉजिक टू प्रिंट दिस सच अ पैटर्न. ओके